नज़ला ज़ुकाम बुखार। उसमें आजकल जैसे कि वेदर चेंज हो रहा है, हर किसी को ये शिकायत है, तो ये गुड़ वाली सेवइयाँ जो हैं बहुत इफ़ेक्टिव एक होम रेमेडी है। रात को सोने से पहले आप अगर इसको बना के खाएं, ऊपर से पानी नहीं पीना और सो जाएं, तो ये रिलीफ देती हैं, आराम से सो सकते हैं आप। स्पेशली बच्चों को ज़रूर बना के दें आजकल शाम में। और दूसरे तीसरे दिन ये गुड़ वाली सेवइयाँ सेम ही है जैसे आप मीठी सेवइयाँ बनाते हैं, उसी तरीके से। अगर आपको प्रॉपर इसकी इस तरह से रेसिपी नहीं पता चाहिए तो आप मुझे ज़रूर कमेंट में बताएं, मैं इसकी रेसिपी भी डाल दूँगी। बट लेकिन ये सेम ही तरीका है जैसे आप मीठी सेवइयाँ बनाते हैं, बट देसी घी डालना है इसके अंदर।